देखिए, कमर नहीं है, नहीं हो रहा। अभी ठीक लग रहा है। बात क्या अभी हो रहा है आपको? क्या क्या प्रॉब्लम है? हमको प्रॉब्लम है यहाँ पर हम्म, और ये वाला और ये वाला दोनों पैर में और ये वाला और इधर और कमर में और यहाँ पर दर्द हो रहा है। हाँ, कितना दिन से? बहुत दिन से हो रहा है। लगभग कितना साल हो गया होगा? कितना साल हो गया हमको पता नहीं है, लेकिन बहुत दिन से। 2 साल के आसपास। अच्छा, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं, कितना फायदा मिलता है। ठीक है। ये दर्द है ना आपका? C4 C5 में, C6 में दर्द है आपका? ये हाँ, ये वाला ज़्यादा दर्द है आपका? ये ज़्यादा है, यहाँ भी? सैक्रम कॉक्सिस के ऊपर ये बहुत ज़्यादा था ना? तो मसाज लीजिए थोड़ी, लंबा सांस लीजिएगा, छोड़ दीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। आइए थोड़ा सा यहाँ लगाइए, लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िएगा, लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। थोड़ा तो देखिए पैर आपका कितना छोटा बड़ा है। ये वाला बड़ा है, ये वाला छोटा है। छोड़िए छोड़िए। लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िएगा, छोड़िएगा। छोड़ दीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, अहमदाबाद से राजकोट में, यदि राजकोट से अहमदाबाद करोड़ लेकर उठ के बैठिए। बैठ। थोड़ा चल के देखिए, इधर आइए, इधर आइए, ये पीछे जाइए, उधर उधर जाइए, आ जाइए। देखिए तो कमर नहीं है, नहीं हो रहा? नहीं, नहीं हो रहा। यही वाला दवाई हद है ना? ये थोड़ा सा बढ़ गया है यहाँ, है ना? इसके लिए हम अभी एक्सरसाइज बता देंगे आपको, ठीक हो जाएगा। बाकी बात देखिए, कमर गर्दन ठीक लग रहा है? अभी ठीक लग रहा है। ठीक है ना? हाँ, ठीक है, ठीक।